वेलकम ऑल ऑफ यू। आज हम प्रिपेयर करेंगे चिकन बिरयानी। सो लेट्स स्टार्ट। कढ़ाई में ऑयल डालेंगे। ऑयल गर्म होते ही ऐड करेंगे 10 से 12 कटे हुए अनियंस। साथ ही साथ डालेंगे 10 से 12 ग्रीन चिलीज। अगर आपको तीखा नहीं पसंद तो आप ग्रीन चिलीज कम कर सकते हैं। ऐड करेंगे खड़ा मसाला लाइक इलायची, टिक्की एंड लौंग। ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। मिक्स वेल। मीडियम फ्लेम पर पकाएं। जब तक प्याज अच्छी तरह से पक नहीं जाती तब तक पकाएं। आप देख सकते हैं कि अभी प्याज पक गई है और चीज़ भी अच्छी तरह से गल चुकी है। अब 2 से 3 कटे हुए टमाटर ऐड करें। धीमे आंच पे पकाएं। 2 बड़े चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट डालें। अच्छी तरह से मिक्स करें। आप मीडियम फ्लेम पर पकाएं। 5 से 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएं। उसके बाद जब प्याज गल गई हो तो 1 टेबलस्पून टर्मरिक पाउडर डालें और 1 केजी चिकन इस्तेमाल कर रही हूँ मैं, तो वो डालें अपने मसाले में। 2 टेबलस्पून गरम मसाला पाउडर। और आप इस्तेमाल कर सकते हैं कटे हुए इलायची, लौंग, टिक्की, चावल डाल दीजिए और जो मसाला हमने पहले से तैयार करके रखा है उसको
है।